ओके, वी हैव चैप्टर नंबर टू एंडोजेनेटिक मूवमेंट्स, नाइन्थ स्टैंडर्ड. वी हैव कंप्लीटेड फर्स्ट चैप्टर विच वॉज क्वाइट एन ईजी चैप्टर. लेट अस गेट स्टार्टेड विद सेकेंड चैप्टर. ओके, इन दिस एंडोजेनेटिक मूवमेंट्स वी आर गोइंग टू स्टडी अबाउट माउंटेन्स, वैलीज, अर्थक्वेक्स, लैंड फॉर्म्स, डिफरेंट टाइप्स ऑफ एंडोजेनेटिक लैंड फॉर्म्स. ओके, various natural events occur on the earth from time to time, example floods, storms, snowfall, extreme rainfall, etc. similarly, because of movements below the earth's surface, natural events like earthquakes and volcanic eruptions occur as well. For the organisms living on earth, these events are disastrous. There is a loss of life and property because of natural calamities. In this lesson, we will get introduced to this endogenetic, that is internal movements of earth. Now, endogenetic means what? We are going to study about the internal movements of the earth and the results caused on the earth's crust due to it. The earth ke crust ke upar kya farak padta hai, kya asar hota hai due to the internal movements of the earth. We are going to study those particular things in this chapter. Okay, like we are going to study about volcanic eruptions, earthquakes. Okay, these are disastrous things which occur on the earth's surface because of the changes in internal part of the earth. Okay, we have been given such some examples, like they have kept 8 to 9 notebooks and they have kept chalk, rubber, sharpener and certain things on that last notebook, the topmost notebook, and they are trying to remove third or fourth notebook. So the whole bunch of the bundle of notebook is shaking. That particular thing दे आर ट्राइंग टू एक्सप्लेन, इसका मतलब लोग एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहे हैं कि अर्थक्वेक ऐसे ही आता है अंदर. दे वी हैव सो मेनी लेयर्स विच रिजल्ट, अगर वो ऐसा जब वो लेयर्स हिलते हैं अंदर ही तो अर्थक्वेक आता है अर्थ के सर्फेस पर एंड चीज़ें जो है वो बिखर जाती है, जैसे बिल्डिंग्स वगैरह है वो सब. ओके, सो इफ यू रिमूव वन सिंगल बुक इन वन शॉट, द सर्फेस और यू कैन से द टॉप मोस्ट बुक विच हैड ऑल दी ऑब्जेक्ट्स लाइक चॉक, डस्टर वगैरह वो सब जो थे वो सब गिर जाएंगे. सिमिलरली जब अपने ही अर्थ क्रस्ट के अंदर, अर्थ के अंदर जब कोई बहुत बड़ा मूवमेंट होता है तो अर्थ का जो सरफेस होता है पूरा हिल जाता है एंड इट क्रिएट्स डिजास्ट्रस सिचुएशंस. ओके, नाउ अर्थक्वेक एंड वोल्केनोज ऑकर बिकॉज ऑफ इंस्टेबिलिटी इन द इंटीरियर ऑफ द अर्थ. दिस इंस्टेबिलिटी इज क्रिएटेड ड्यू टू द मूवमेंट्स ऑकरिंग इन द अर्थ इंटीरियर. नाउ अर्थ के इंटीरियर पार्ट्स में जब इंस्टेबिलिटी आती है, जब बहुत सारे चीज़ें होती है अंदर ही अंदर, अर्थ के बहुत सारी चीज़ें हो रही, तो जब वो इंस्टेबिलिटी बढ़ जाती है तो अर्थक्वेक या वोल्केनिक इरप्शंस होते हैं. जनरली द मूवमेंट्स इन द अर्थ इंटीरियर ऑकर इन द अपर लेयर ऑफ द मेंटल. ट्रिमेंडस एनर्जी इज रिलीज बाय रेडियो एक्टिव मटेरियल्स इन द मेंटल. नाउ यू नो वॉट इज मेंटल. ओके, वी हैव स्टडीड इन द सेकेंड चैप्टर ऑफ 8th स्टैंडर्ड अबाउट द सर्फेस कोर. Then we have mental, inner mental, outer mental, and we have so many things. So ये जो mental में जब बहुत सारे instabilities आती है, बहुत सारे अंदर ही अंदर कुछ ना कुछ radioactive materials move करते हैं एक जगह से दूसरी जगह, तो it creates havoc and it creates earthquake or volcanic eruption type situations on the crust of the earth due to such flow of energy. Instability is caused in the mantle. The movement are classified on the basis of their velocity, direction and the landforms they produce. Now, due to the movements of these radioactive materials inside the earth surface, what happens? The energy is produced. Now, energy, it moves from one direction to another direction and one place to another place in certain direction. Matlab, it can go, two energies can go far away from each other, two energies can come and collide to each other. Okay, it can be anything. Slow movements. Now, अभी ये सारी चीज़ों की वजह से कुछ landforms form होते हैं on earth surface. कुछ ना कुछ टूट जाता है, कुछ fractures आते हैं, कुछ faults आते हैं on earth surface. Slow movements. The effect of slow movements can be seen in the form of formation of mountains and continents on the earth's crust. This can be explained as follows. Now, slow movements can be of two types, compression and tension. Compression and tension means what? अभी
ये एक स्ट्रिप है जिसको मैंने यहाँ से पुश किया है और यहाँ से पुश किया है, तो ऑब्वियसली द रिजल्ट विल बी लाइक ये स्ट्रिप ऐसा हो जाएगा, है कि नहीं? इफ आई एम पुशिंग वन शीट और यू कैन सी इफ यू आर सीइंग योर बुक, तुम लोग ले लो बुक को दोनों साइड से प्रेस करो तो बुक विल कम अप, ओके? एंड दिस इज कॉल्ड कंप्रेशन, बोलते हैं इसको कंप्रेशन, ओके? तो बोलते हैं कंप्रेशन। एंड इफ आई एम टेकिंग अनदर स्ट्रिप एंड आई एम पुलिंग इट, ओके, दोनों डायरेक्शन में मैंने उसको अलग अलग डायरेक्शन में अपोजिट डायरेक्शन में पुल किया, तो ऑब्वियसली ये स्ट्रिप टूट जाएगी और हो सकता है कि ये बीच में मतलब गैप क्रिएट कर रही है ना। ओ सॉरी, दिस वाज नॉट गुड, ओके, हो सकता है कि ये एक गैप क्रिएट कर रही है, तो इट कैन क्रिएट वैलीज और यू कैन से ह्यूज गैप बिटवीन टू माउंटेन सर्फेसेस और अर्थ क्रस्ट, ओके? ओके, सो वी हैव सीन अबाउट कंप्रेशन एंड टेंशन एंड उसके वजह से दो टाइप के माउंटेन्स फॉर्म होते हैं, ओके? वी हैव डन इंट्रोडक्शन एग्जांपल स्लो मूवमेंट, वी आर गोइंग टू सी माउंटेन बिल्डिंग मूवमेंट्स। माउंटेन बिल्डिंग मूवमेंट्स में वी हैव टू टाइप ऑफ माउंटेन्स, फोल्ड माउंटेन, ब्लॉक माउंटेन एंड वी हैव रेस्ट वैलीज एज वेल। नाउ फर्स्ट वी आर गोइंग टू स्टडी अबाउट फोल्ड माउंटेन, ओके? Energy is transferred from the interior of the earth because of these energy waves and pressure working towards each other and in horizontal direction. The layers of the soft rock form folds. If the pressure is very large, large scale folds are formed and their complexity increases. As a result, the surface of the earth gets uplifted and the fold mountains are formed. The Himalayas and Aravallis and Rockies, the Andes and the Alps are the major fold mountains of the वर्ल्ड। नाउ एज आई टोल्ड यू पीपल कि जब हम लोग कंप्रेस करते हैं कोई चीज को तो लैंड जो है एक तरह का फोल्ड होकर ऊपर आ जाता है, तो ये क्या फॉर्म करता है? इट फॉर्म्स फोल्ड माउंटेन्स, ओके? क्लियर? जस्ट अ सिंपल एग्जांपल, जस्ट सिंपल थिंग। अगर कभी अर्थ के इंटीरियर पार्ट में रेडियोएक्टिव मटेरियल्स के मूवमेंट्स की वजह से दो रेडियोएक्टिव मटेरियल्स अगर एक दूसरे के सामने सामने आ रहे हैं एंड इट इज पुटिंग प्रेशर ऑन द रॉक्स एंड इट इज पुटिंग प्रेशर ऑन द you know the material which is present inside the earth, it will you know compress the material and uplift it, and when it gets uplifted it forms the fold mountain on the earth's surface. Himalayas, Alps, Aravallis, different types of mountains which are you know huge mountains are examples of fold mountains on earth surface. Then I am giving you an example of fold mountain over here, you can see, ठीक है, कैसा दिखता है फोल्ड माउंटेन। हो गया, देख के चले आगे। ओके, नाउ वी हैव ब्लॉक माउंटेन्स। ब्लॉक माउंटेन्स आर क्रिएटेड ड्यू टू द टेंशन, ओके? टेंशन क्रिएटेड, अभी ये जो हम लोग ने बोला ये जो टूट गया है पार्ट, इट इज नोन एज टेंशन। क्या बोलते हैं इसको? टेंशन। जैसे इसको कंप्रेशन बोलते हैं, इसको टेंशन बोलते हैं, ओके? नाउ ब्लॉक माउंटेन, ब्लॉक बिकॉज ऑफ इंटरनल मूवमेंट्स हॉरिजॉन्टल वेव्स मूविंग अवे फ्रॉम ईच अदर आर फॉर्म्ड, दिस कॉजेस टेंशन ऑन द लेयर्स ऑफ द रॉक्स, दिस लीड्स टू द फॉर्मेशन ऑफ फ्रैक्चर्स इन द रॉक्स, दिस आर नोन एज फॉल्ट्स। सिमिलरली वेव कमिंग टूवर्ड्स ईच अदर इन हार्ड रॉक्स ऑल्सो फॉर्म फॉल्ट्स ड्यू टू कंप्रेशन, व्हेन अ पार्ट ऑफ ईच ऑफ द अर्थ क्रस्ट इज इन बिटवीन टू पैरेलल फॉल्ट्स इज लिफ्टेड, इट लुक्स लाइक ब्लॉक माउंटेन, ओके? नाउ अब ये टेंशन की वजह से, सी आई एम गिविंग यू द एग्जांपल ऑफ इट, नाउ दिस इज अ एग्जांपल ऑफ टेंशन, यहाँ गैप फॉर्म हो गया है एंड दिस इज एन एग्जांपल ऑफ कंप्रेशन। इफ द इंटरनल पार्ट, इफ द अर्थ इंटरनल पार्ट इज हैविंग कंप्रेशन एंड समवेयर नियर द क्रस्ट इट हैज टेंशन, देन हियर अ गैप इज फॉर्म, ओके? यहाँ पर एक गैप फॉर्म हो रहा है और यहाँ पर एक फोल्ड माउंटेन फॉर्म हो रहा है, तो जब ये फोल्ड माउंटेन फॉर्म होता है यहाँ पर उसको गैप मिलता है, व्हाट हैपेंस देयर इज द लैंड कम्स आउटसाइड, ओके? आई विल एक्सप्लेन यू अगेन, सी सी द अपर से करेंगे,
वी हैव अ टेंशन टाइप ऑफ सिचुएशन क्रिएटेड हियर एंड वी हैव कंप्रेशन ओवर हियर. व्हेन वी सी कंप्रेशन एंड वी सी ड्यू टू टेंशन अ गैप इज फॉर्म्ड इन दिस एरिया एंड ड्यू टू कंप्रेशन फोल्ड माउंटेन इज क्रिएटेड ऑन दिस एरिया एंड देन दिस फोल्ड माउंटेन गेट्स अपलिफ्टेड. इट यू नो गेट्स अ स्पेस ओवर हियर टू गेट अपलिफ्टेड एंड इट कम्स आउट लाइक दिस एंड फॉर्म्स अ ब्लॉक माउंटेन. ब्लॉक माउंटेन्स आर नथिंग बट माउंटेन्स विच हैव क्लिफ्स. क्लिफ्स मतलब क्या, उसको स्लोप नहीं होता है, इट इज डायरेक्टली लाइक दिस, इट इज स्ट्रेट, ओके, कट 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 जैसा होता है. इट कम्स आउट इन अ ग्राइंडेड वे, मतलब उसको ऐसा काट के निकाला गया है, ऐसा समझ में आता है. इट इज अ टाइप ऑफ ब्लॉक, मतलब एक छोटा सा पार्ट माउंटेन का बाहर, अंदर से बाहर आ गया है ऐसा लगता है. सी द ब्लॉक माउंटेन, आई एम गिविंग एन एग्जांपल ऑफ ब्लॉक ब्लॉक माउंटेन ओवर हियर. ओके, ब्लैक फॉरेस्ट माउंटेन इन यूरोप, मेघालय प्लेटू इन इंडिया आर द एग्जांपल्स ऑफ ब्लॉक माउंटेन्स. ओके, सिमिलरली रिफ्ट वैलीज आर ऑल्सो फॉर्म्ड. When horizontal movements on the earth's surface act in opposite direction, it causes tension in the rocks in earth's crust. When the tension increases, fractures develop in the rock. This leads to the formation of faults. Consequently, rocks on the both ends of the slab continue. Okay, it is quite an easy thing. Okay, इसमें हम लोग सिर्फ एक ही चीज देख रहे हैं. What we are observing is just tension. Okay, now this is a mountain, big mountain. We have a tension type of situation over here. Okay, ये यहाँ नहीं जाएगा. So what happens here is the energy is pulling this part of the mountain, this side, this part of the mountain, this side, and what happens? यहाँ पर जो gap है, वो crack बनके टूटना चालू हो जाता है. It takes lot of years. It is not like ऐसा खड़े-खड़े mountain दो हो गया, बीच में से पानी बहना चालू हो गया, ऐसा कुछ नहीं होता है. It takes huge and huge millions of years. ठीक है? After some 3 to 400 years, what happens here is we see such type of topography. When 3 to 400 years, ये एक पूरा माउंटेन था, अब बीच में ये गैप आ गया है, तो ये जो गैप है, this is nothing but rift valley. Okay? ये गैप जब फॉर्म होता है, तो this particular part forms a valley, and rift, ये valley है normal, rift valleys are somewhat like this. Okay? It does not, it has steep slopes and it is quite deep. Okay, बहुत ज़्यादा खाई जैसा होता है, गहरा होता है और उसका जो slopes होता है वो बहुत, you know, steep होता है. See, I am giving an example of Rift Valley over here. You can see. Please make sure कि तुम लोगों को सब समझ रहा है. If you are not understanding anything, you can ask me on WhatsApp groups or you can comment me on this below the YouTube video. So we are going to stop here. We will continue the lecture in the next lecture. तुम लोग अगर कुछ नहीं समझा तो आई एम अगेन एंड अगेन टेलिंग यू पीपल कि तुम लोग प्लीज मेरे को पूछो, व्हाट्सएप करो, मैसेज करो, जो करना है करो, बट यू पीपल प्लीज आस्क मी, यू पीपल प्लीज अंडरस्टैंड व्हाट आई एम टीचिंग राइट नाउ. ओके, तो अगर नहीं समझते तो पूछ सकते हो तुम लोग. वी हैव स्टडीड अबाउट द इंट्रोडक्शन, वोल्केनिक इरप्शंस, अर्थक्वेक, एग्जांपल स्लो मूवमेंट्स. सी आई एम टेलिंग यू व्हाई इट इज कॉल्ड स्लो मूवमेंट्स, बिकॉज रातों रात ऐसा माउंटेन टूट के वैली भी नहीं बन जाता है, रातों रात प्लेन जमीन पे माउंटेन नहीं उठ जाते. It is not like कोई ऐसा सुपर पावर नहीं है वो. It takes huge and huge times because it is called slow movements ना. Mountain building movements में हम लोगों ने fold mountain, block mountains and rift valleys के बारे में पढ़ा है. And we will stop here for the day. Okay? I hope you people enjoyed the lecture, understood. I hope you people are enjoying the editing work. I hope you people are, you know, you can hear me what I am teaching right now. Because I am not using any mic or earphone, anything else. ओके, वी हैव क्वाइट अ लॉट ऑफ डिस्टर्बेंस. वी हैव मेन रोड ओवर हियर, तो गाड़ियों की आवाज़ आती है, किचन बाथरूम में है तो किचन में से कुकर की सीटी की आवाज़ आती होगी. बट आई होप दैट यू विल आर नॉट गेटिंग डिस्ट्रैक्टेड टू दैट पर्टिकुलर थिंग. सो आई एम एंडिंग माई लेक्चर ओवर हियर, वाइंडिंग हियर विद लेक्चर वन ऑफ सेकेंड चैप्टर, एंडोजेनेटिक मूवमेंट, दैट इज इंटरनल मूवमेंट्स ऑफ द अर्थ. आफ्टर दिस चैप्टर वी आर गोइंग टू स्टडी अबाउट एक्सोजेनेटिक मूवमेंट्स एज वेल, द external movement or the external reactions taking place on the earth's surface. Okay, so thank you so much, stay home, stay safe. Please don't forget to like, share and subscribe this video, because it takes a huge amount of energy, it takes a huge amount of, you know, बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है. सो प्लीज़ इसको लाइक कर दो, शेयर कर दो, चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दो.
it is your channel. Make sure that you people share and tell your friends to share as well. Tell them to subscribe as well so that our family of YouTube, it grows and grows immensely, okay? Thank you so much.